Yes, Sneha. So let us continue with plant tissues and anatomy. Previous session में we had just started with the lesson and हमने main point discuss किए थे कि like when it comes to differences between plants and animals, we have seen two main points. That is about the growth, the regions where it grows and the pattern of the growth. So plants में कैसा होता है कि the growth is mainly from the tips. And animals में it is a uniform growth throughout the body. And plant keeps on growing till the end of the life. Okay, जैसे you know that कि पेड़ का जो लकड़ी होता है उसको कट करके उसमें जो rings नजर आते हैं. So when you count the rings, you know the age of the tree. Are you aware about this? है ना? तो उसका मतलब क्या है कि plant जब भी मरा उसका आखिरी साल में भी उसने एक ring बनाया. That means the growth was going on till the end. But ये animals में नहीं पता चलता है ना. You cut the stomach of an animal and उसमें कुछ count करते हैं तो age पता चलता है. Nothing like that, right? So ये बहुत बड़ा differences है plants and animals में. That's why we have seen the different types of tissues in the case of plants and animals, right? So animal tissues खत्म करने के बाद you remember this flow chart we had seen for plant tissues. Small flow chart, right? मेरिस्टेमैटिक एंड परमानेंट. ओके, इसमें से जो मेरिस्टेमैटिक टिश्यू है दिस वी हैव कंप्लीटेड लास्ट टाइम, राइट? सो व्हाट इज द मेन कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ अ मेरिस्टेमैटिक टिश्यू? जल्दी डिवाइड होता है. यस, द सेल्स हैव अ कैपेबिलिटी टू कीप ऑन डिवाइडिंग कॉन्स्टेंटली. That is meristematic tissue. And एक बार divide होने के बाद उसको अपना portfolio मिल जाता है, then it becomes a permanent tissue. Okay, so today we will continue with the permanent tissue. And यहाँ पर हम finish कर देते हैं. So that will finish with the first part of the lesson, that is about plant tissues. So next time we can continue with the anatomy part. ठीक है? So now permanent tissue, a quick overview once again. So permanent tissue, now it is of two types, that is simple and complex permanent tissue. Okay, simple permanent mein aayega teen types, that is parenchyma, colenchyma, sclerenchyma. Okay, and under sclerenchyma there are fibers and sclerets. Okay, under complex permanent tissue you have xylem and the phloem, and xylem ke andar there are four different components, phloem maybe there are four separate components. Xylem and the phloem, the complex tissues are also called as the vascular या फिर conducting tissue. Okay, यहाँ तक overview समझ में आ गया? ठीक है, so let us take a look at it one by one. Just a second. Okay, so now let's see the tissues one by one. So after this, the first one that we are going to see is the simplest of all the plant tissues. वो है parenchyma. Okay, now ठीक है, you know potato, the most common vegetable. When you make a slice of potato and suppose if you observe it under the microscope, उसमें cells कैसे दिखेंगे? Somewhat like this. Okay, and potato when you consume, which nutrient do you get? Carbohydrate. Which carbohydrate? Starch. Correct. Potato contains starch. Okay, so to understand parenchyma, understand potato as an example. Okay, कि उसका जो पूरा ट्यूबर है which is a soft tissue, तो उसके सेल्स पूरे जो भरे हुए रहते, पूरे पोटैटो ट्यूबर में प्लांट ने जो सेल्स भर के रखे हैं, that is parenchyma. And वो जो स्टार्च है वो उस प्लांट का लीव्स में हुआ फोटोसिंथेसिस का प्रोडक्ट है. ओके, व्हिच इज कन्वर्टेड, द ग्लूकोज इज कन्वर्टेड इनटू स्टार्च, ट्रांसलोकेटेड थ्रू द प्लांट एंड स्टोर्ड इन द पैरेन्काइमा सेल्स. तो पैरेन्काइमा जब हम बोलते हैं तो इतना समझ ले कि प्लांट के शरीर में कहीं पर भी कोई खाली स्पेस होगा, ग्राउंड टिश्यू जिसको बोलते हैं, दैट इज फिल्ड विद पैरेन्काइमा सेल्स. Because plants produce a lot of organic matter. We have already learned photosynthesis, you know that. So plants ke
हर टिश्यूज में फोटोसिंथेसिस हो जाने के वजह से बहुत सारा ऑर्गेनिक मैटर बनता चला जाता है. दे आर सेट टू बी प्रोड्यूसर्स इन द इकोसिस्टम. सो उनका जो ऑर्गेनिक मैटर प्रोड्यूस हुआ है, इवन इफ इट इज फाउंड इन एक्सेस, दे डोंट एक्सक्रीट इट आउट. दे स्टोर इट एज अ रिजर्व फूड मटेरियल, एंड वो रिजर्व फूड मटेरियल को स्टोर करने के लिए दे रिक्वायर सर्टेन सेल्स. तो स्टोरेज का काम करता है पैरेन्काइमा. ओके, सो पैरेन्काइमा के सेल्स का स्ट्रक्चर कैसा होता है, यू कैन सी दैट इन द डायग्राम ऑल्सो. बट अगर मैं बना के दिखाऊं तो इट इज लाइक ओवल टू स्फेरिकल टू इलोंगेटेड, अलग अलग टाइप के शेप्स होते हैं. ओके, सेल स्ट्रक्चर में वी हैव सीन द अल्ट्रा स्ट्रक्चर ऑफ द सेल वॉल. तो सेल वॉल के तीन लेयर्स होते हैं, प्राइमरी सेल वॉल, सेकेंडरी सेल वॉल एंड मिडिल लैमिना. राइट, तो पैरेन्काइमा में इट इज अ थिन सेल वॉल विच यू कैन सी. तो जब पैरेन्काइमा हम ड्रॉ करते हैं तो इट्स लाइक यू जस्ट मेक अ थिन सेल वॉल एंड अप्रोक्सीमेटली स्फेरिकल टू पॉलीगोनल शेप कह सकते हैं, स्मूथ बॉर्डर्स के साथ. ओके, हैविंग वन न्यूक्लियस ऑन वन साइड एंड द रेस्ट ऑफ द थिंग इज जस्ट फिल्ड विद स्टार्च मटेरियल. ओके, एंड पैरेन्काइमा के सेल्स के बीच में होता है इंटरसेल्युलर स्पेस. द सेल्स आर नॉट वेरी कंपैक्टली अरेंज्ड एंड द सेल्स आर नॉट टू फार अपार्ट. ओके, इन सेल्स में वैक्यूल भी होता है, साइटोप्लाज्म भी है. एंड मेन थिंग यू हैव टू रिमेंबर, द फंक्शन ऑफ पैरेन्काइमा इज स्टोरेज ऑफ द फूड मटेरियल. अब पैरेन्काइमा के टाइप्स. ओके, एक होता है क्लोरेन्काइमा. The word has come from the word chlorophyll. So parenchyma ka jo main function hai storage of food material, but agar parenchyma ke cells mein chloroplast zyada rahega and they carry out photosynthesis as the main function, to aise parenchyma cells ko bolte chlorenchyma. Okay, it is chlorenchyma having more of chlorophyll. Theek hai, next hai aerenchyma. एरेन्काइमा नाम से ही पता चल रहा है एयर. तो ये मोस्टली प्रेजेंट होगा एक्वेटिक प्लांट्स में. ओके, जैसे इमेजिन द लीव्स ऑफ लोटस कैसे पानी में फ्लोट होते हैं, राइट? यू नो हाइड्रिला, अनदर एक्वेटिक प्लांट है ना, वो पानी के अंदर रहते हैं सबमर्ज्ड. सो दीज काइंड ऑफ प्लांट्स विच लिव इन द वॉटर, हम लोगों ने वाटर लिली देखा था, यू रिमेम्बर दैट, पानी में फ्लोट हो रहे थे. सो इतने बड़े बड़े लीव्स हैं बट फिर भी पानी में फ्लोट होते हैं. दैट इज बिकॉज उनके सेल्स का हम सेक्शन लेकर देखेंगे ना, तो यू विल फाइंड लॉट ऑफ एरेन्काइमा इनसाइड. तो फिजिक्स का एक प्रॉपर्टी विच यू स्टडी, बोयांसी, डू यू नो दैट? बोयांसी पता है क्या है? नाम सुना है, बाकी नहीं याद. वेरी गुड. Buoyancy का मतलब है कि लाइक समथिंग विच इज वेरी लाइट इन वेट बिकॉज ऑफ विच इट जस्ट कीप्स ऑन फ्लोटिंग, उसको बोलते हैं buoyancy. तो ये एरेन्काइमा में जो एयर कैविटीज होते हैं, बिकॉज इट इज फिल्ड विद एयर, इट बिकम्स लाइट इन वेट एंड वो पानी में फ्लोट होते हैं. तो एरेन्काइमा का फंक्शन है, ओके, इसमें ज्यादा स्टोरेज वगैरह होता नहीं है, इसमें एयर रहता है. So it helps to keep the plant and its part afloat. Okay. Next है prosenchyma. Prosenchyma का कैसा है कि it is similar to normal parenchyma cells, but only thing उसका cells का shape थोड़ा अलग है. It is more of elongated type, slightly tapering ends. तो उसके अंदर भी food material का storage होता है. Okay. So parenchyma के types कौन से हो गए? क्लोरेन्काइमा, एरेन्काइमा, प्रोसेन्काइमा. ओके, नाउ द वर्ड्स आर वेरी सिमिलर साउंडिंग वंस, काइमा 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 आ रहे, तो कंफ्यूजन नहीं होना है, समझा अच्छे से? तो कहाँ कहाँ पे मिलेगा ये सेल्स, जैसे देखना, ये एपिडर्मल पैरेन्काइमा, ये वेदर यू नो द लीव्स, द रूट्स, द स्टेम, एनी पार्ट ऑफ अ प्लांट, उसका जब हम सेक्शन लेकर स्टडी करेंगे तो आउटर मोस्ट लेयर इज ऑलवेज द एपिडर्मिस कवरिंग लेयर. ओके, तो ये एपिडर्मिस इज ऑल्सो मेड अप ऑफ पैरेन्काइमा सेल्स.
अभी जब हम आगे देखेंगे जाइलम टिश्यू, तो जाइलम के साथ भी पैरेन्काइमा एसोसिएटेड. ओके, मेसोफिल इज अ पार्ट ऑफ द लीव्स, कि लीफ का अपर सरफेस और लोअर सरफेस के बीच में अंदर जो टिश्यू है उसको मेसोफिल बोलते हैं. मेसो मतलब इन बिटवीन, फिल हैज कम फ्रॉम द वर्ड फाइला दैट इज लीव्स. तो उसमें भी क्लोरेनकाइमा होते हैं. उसके दो टाइप्स होते हैं मेसोफिल के, पैलिसेड मेसोफिल, स्पॉन्जी मेसोफिल. ओके, अंडरस्टूड पैरेन्काइमा प्रॉपरली? ओके, तो एग्जांपल अगर बोलते हैं पैरेन्काइमा, जैसे पोटैटो ट्यूबर मैंने बताया. ओके, और मैंगो पल्प, द फ्लेशी पार्ट्स ऑफ प्लांट्स, जो भी हम फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स सब खाते हैं, वो सारे सेल्स पैरेन्काइमा के. ओके, ये ऐसे एग्जांपल याद रखना है. ठीक है, नेक्स्ट, आफ्टर पैरेन्काइमा देन यू हैव कोलेनकाइमा. नाउ इसके पहले पैरेन्काइमा का एक टाइप हमने देखा था क्लोरेनकाइमा, दिस इज कोलेनकाइमा, सिमिलर साउंडिंग, नो कंफ्यूजन, राइट? ये क्या है? कोलेनकाइमा. तो इसका मेन फंक्शन एज यू कैन सी टू प्रोवाइड मैकेनिकल स्ट्रेंथ. ओके, ये लिविंग सेल्स है कोलेनकाइमा. बट कैसा होता है इनका सेल्स, कि लाइक द सेल्स आर लाइक दे आर मोर थिक एट द कॉर्नर्स, ऐसे पूरी तरह से थिक नहीं रहते, नॉर्मली थिन सेल वॉल होते हैं, बट कुछ कुछ पॉइंट्स पे देर आर थिकन सराउंडिंग, सेल वॉल के थिकनेस पे डिपेंड. ओके, तो दैट यू कैन सी इन द डायग्राम ऑल्सो. ये देखिए थिन एरियाज हैं और ये देखना है थिक एरियाज हैं. देन सच टिश्यूज आर कॉल्ड कोलेनकाइमा, एंड इसके अंदर यू कैन सी न्यूक्लियस ऑल्सो, दैट मीन्स दे आर लिविंग सेल्स. ओके, तो कोलेनकाइमा का फंक्शन अगर पूछेंगे तो वो यू आर गोइंग टू से मैकेनिकल स्ट्रेंथ. ठीक है, सो अभी कोलेनकाइमा के टाइप्स देखो, ओनली थ्री टाइप्स. ओके, यू हैव लैमेलर कोलेनकाइमा, एंगुलर कोलेनकाइमा एंड लैक्यूनर कोलेनकाइमा. जस्ट नाम याद रख. ओके, द डिफरेंस इज वेयर द थिकनिंग्स आर फाउंड. लैमेले का मतलब है कनेक्शंस. ओके, सो बिटवीन वन सेल टू अनदर ऐसे एकदम थिकंड कनेक्शंस बन रहे थे, देन इट इज लैमेलर कोलेनकाइमा. एंगुलर, नाम से ही पता चल रहा है, एंगल्स, दैट मीन्स दे आर थिकंड ओनली एट द एंगल्स ऑफ द कॉर्नर्स. एंड लैक्यूने, लैक्यूने का मतलब हम लोग ने बोन्स के बारे में जब स्टडी किया था, हैवर्सियन सिस्टम, यू नो दैट लैक्यूने वर्ड केम देयर आल्सो, है ना? तो लैक्यूने का मतलब है स्मॉल कैनाल्स. तो हियर यू कैन सी एरो मार्क्स दिखाया ना बीच बीच में, दिख पॉइंट्स के बिटवीन द थिकनिंग्स देयर आर स्मॉल गैप्स व्हिच आर प्रोड्यूस्ड. यहाँ पे एरो मार्क दिखिए तीनों, देन इट इज लैक्यूनर कोलेनकाइमा. तो ये क्या होता है कि दे आर थिकंड, दो दे आर लिविंग सेल्स, सो दे आर एबल टू प्रोवाइड मैकेनिकल स्ट्रेंथ. तो ये कहाँ पे होते हैं? मोस्टली प्लांट्स के जो यंग स्टेम्स हो गए या लीव्स हो गए. ओके, उसमें एपिडर्मिस के जस्ट नीचे, बिकॉज द प्लांट इज स्टैंडिंग स्ट्रेट बट इट इज अ हर्ब, एकदम ऐसा ग्रीनिश स्टेम है, तो वैसे बहुत स्लेंडर है, एक हवा का झोंका आएगा तो ऐसे ही गिर जाएगा, बट स्टिल इट इज स्टैंडिंग स्ट्रेट बिकॉज इंटरनली उसके अंदर ये टिश्यू है जो उसको इरेक्ट पोजिशन में रख रहा है, दैट इज कोलेनकाइमा. ये पैरेन्काइमा नहीं कर सकते, समझा? ओके, सो पैरेन्काइमा कोलेनकाइमा. थर्ड वन क्या था? चलो एस तक तो याद रह गया, है ना? ओके, अभी स्क्लेरेनकाइमा के सेल्स जो होते हैं ना, दे आर डेड सेल्स. ओके, एंड इनका मेन फंक्शन है टू गिव कंप्लीट मैकेनिकल सपोर्ट एंड प्रोटेक्शन. इमेजिन नारियल के रास्ते में जा रहे, अचानक से सर पे नारियल गिरा, तो क्या रिवाइज होगा उस टाइम पे? स्क्लेरेनकाइमा.
getting it because it has got a very tough and a thickened cell wall. तो इसका देखना cell wall कैसा है. It is very thick. एकदम ऐसे polygonal shape cells होंगे. And the cell wall is so thick कि उसके अंदर का जो lumen है वो बहुत ही छोटा रहेगा. Okay, it is completely lignified. इस cell wall के ऊपर बहुत सारा secondary wall material deposited हो गया. Then it is called scleroderma. Okay, तो इसका main function है providing protection. There are many parts of plants that require that level of protection. Seed का coat है ना, all the जैसे हम लोग कपड़े पहनते cotton. तो cotton के जो fibers हैं वो scleroderma हैं. Getting it? तो ये देखना, एक very thick fiber. There are two types of scleroderma tissues. एक होता है fiber, दूसरा होता है sclerid. Okay, fiber नाम से ही पता चल रहा है. It is like tapering, दोनों side pointed है देखो. And very thick cell wall with a small lumen inside. तो हम लोग कितने सारे fibers हम लोग मानते हैं. You know orange या मौसमी, उसको peel करो तो अंदर white white fibers होते, देखना कितना सारे. ऑरेंज खाया रहेगा ना डायरेक्टली, उसके फाइबर्स होते कितना, राइट? दे आर वेरी गुड फॉर द हेल्थ. तो वो फाइबर्स भी समवॉट स्क्लेरेंकाइमेटस, बनाना प्लांट के फाइबर्स होते हैं, है ना? बाकी जूट फाइबर्स यू नो, ओके, ये सब एग्जांपल्स है स्क्लेरेंकाइमा के. ओके, एंड जो स्क्लेरिड होता है ये मोस्टली स्फेरिकल टाइप होता है, लूमेन स्टिल वेरी नैरो एंड अ वेरी थिक सेल वॉल, एंड सेल वॉल के ऊपर पिट्स होते हैं स्क्लेरिड पे. Okay, so when you see the differences between sclerids and fibers, so sclerids जो होते हैं कि अभी जो sclerids हैं वो कभी parenchyma, कि parenchyma living cells रहकर storage का काम करते हैं, but जैसे जैसे plant में secondary growth होते चला जाते हैं, parenchyma के cell wall पे lignin का deposition इतना बढ़ जाएगा कि now it turns into a sclerid. तो वो पैरेन्काइमा का जॉब छोड़ के स्क्लेरेन्काइमा के जॉब पे आ गया. ओके, फाइबर्स कैसा है, ये डायरेक्टली मेरिस्टमैटिक सेल से बनते हैं. इट वाज नॉट अ पैरेन्काइमा अर्लियर. तो सम मेरिस्टमैटिक सेल्स आफ्टर डिवीजन दे टर्न इनटू फाइबर्स एंड द सेल वॉल्स एज यू कैन सी आर हाईली लिग्निफाइड. ओके, स्क्लेरिड्स आर मोस्टली आइसोडायमेट्रिक. ये जो शेप है ना जिसको हम कंप्लीटली स्फेरिकल नहीं बोल सकते, it is called isodiametric, uniform almost. Okay, but can have other shapes also. So shapes ke hisab se sclerids ko naam diya hai, brachy, macro, astro, trico, aise karke. Okay, trico jaisa agar hum bolte hai to it is like a hair. Trichology is the study of hair. To agar hair like rahega to trichoscleric. Astro ka matlab astra, star shaped. Okay, मैक्रो बड़ा वाला, बिगर साइज वंस. ओके, ब्रैकी, ब्रैकी मतलब जैसे फिंगर्स, तो फिंगर शेप रहेगा तो ब्रैकिस्क्लेरिड. सो अकॉर्डिंग टू द शेप्स दे आर टर्म दैट द प्रीफिक्स इज एडेड, ब्रैकिस्क्लेरिड, मैक्रोस्क्लेरिड, ऐसा करके. ओके, एंड फाइबर्स का कैसे है, एकदम इलोंगेटेड विद टेपरिंग एंड्स, जो एकदम एक दूसरे से इंटरलॉक हो जाते हैं. जैसे यू कैन इमेजिन द बेस्ट वन, बैम्बू फाइबर्स. बाम्बू प्लांट कितना बड़ा होता है, तो नीचे से ऊपर तक कितने बड़े प्लांट में कितना सारा फाइबर्स है उसको मजबूती दे रहा है, राइट? दैट इज बिकॉज ऑफ द फाइबर्स. वन ऑफ माय फ्रेंड्स लाइक ही हैड डन अ पीएचडी वर्क व्हिच वाज बेस्ड ऑन द फाइबर्स ऑफ बाम्बू प्लांट, उसपे पीएचडी किया. ओके, दैट इज द बेस्ट पार्ट ऑफ रिसर्च एंड पीएचडी, यू नो. Any small topic you take, उसको इतना एकदम डिटेल में स्टडी कर सकते हैं कि that can give you a PhD degree. And plants में तो imagine करके like so many plant species are there, so many parts of plants are there. You take any one part and you learn it in detail, that becomes your PhD, right? So ये fibers है. And fibers में as such there is no major differences in the shape. ओके, सिर्फ वो सेप्टेट या असेप्टेट हो सकता है. सेप्टेट का मतलब क्या हुआ कि जैसे एक फाइबर है तो इंटरनली अगर उसमें पार्टीशंस रहेगा लाइक दिस,
देन इट इज कॉल्ड सेप्टेट. ओके, और अगर ये पार्टीशन नहीं है, एक ही ओपन खुला लूमेन है, तो इट इज असेप्टेट. ओके, एंड स्क्लेरिड्स में जो पिट्स है, यू कैन सी वॉल के ऊपर देखना, छोटे छोटे खिड़की बने हुए. ओके, दे आर लॉन्ग पिट्स, यू कैन सी अंदर कितना लंबा दूर है देखो लूमेन तक, राइट. एंड राउंडेड पिट अपर्चर, अपर्चर का मतलब कि अगर इसको मैं पिट को बाहर से देखता हूँ तो पिट का शेप क्या है, राउंड. ओके, बट यहाँ फाइबर्स में कैसा है, स्लिट लाइक, मतलब ऐसे मुझे रेक्टेंगुलर ओपनिंग जैसा दिखेगा. ओके, ये पॉइंट अभी जाने थे, रेमिफॉर्म पिट्स एंड ऑल, ये नॉट मच सिग्निफिकेंट. ओके, स्क्लेरिड्स कहाँ मिलेगा, फ्रूट्स बार्क, यू नो ट्री का बार्क है ना. देन पिथ, पिथ एकदम अंदर वाला पोर्शन होता है, कॉर्टेक्स, मिजोफिल, सीड कोट एक्सेट्रा. जाइलम फ्लोएम के साथ ज्यादा नहीं एसोसिएटेड रहते स्क्लेरिड्स, जाइलम फ्लोएम के साथ मोस्टली होता है फाइबर्स. दैट्स व्हाई इफ यू रिमेंबर द क्लासिफिकेशन वी सॉ, जाइलम फाइबर्स, फ्लोएम फाइबर्स, दोनों लिखा था, स्क्लेरिड्स नहीं लिखा था. ओके, एंड स्क्लेरिड्स का फंक्शन है मैकेनिकल रिजिडिटी एंड इलास्टिसिटी. फिजिक्स में एक लेसन था मेरे टाइम पे, 12th स्टैंडर्ड में एक लेसन था इलास्टिसिटी करके, डू यू हैव दैट 11th में फिजिक्स में? 12th में है, 12th में है ना, तो इट्स अ फिजिकल प्रॉपर्टी, राइट. तो यहाँ पे काम आता है, देख कितना, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इलास्टिक करके, बहुत कॉमन वर्ड हम लोग डेली लाइफ में यूज करते हैं, तो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एन इलास्टिक बॉडी? स्ट्रेचेबल. इट इज नॉट ओनली स्ट्रेचेबल, और एक चीज ऐड करना है उसमें, स्ट्रेचेबल एंड इट इज स्ट्रेचेबल, बट वंस यू स्ट्रेच एंड यू रिलीज इट, इट कम्स बैक टू द ओरिजिनल शेप, तब उसको इलास्टिक बोलते हैं. ओके, कोई चीजें ऐसे होते हैं जिनको हम स्ट्रेच कर सकते हैं, बट आफ्टर रिलीजिंग इट डजंट कम बैक टू द ओरिजिनल शेप, तो उसको हम इलास्टिक नहीं बोलते, देन द वर्ड यूज्ड इज प्लास्टिक. ओके, तो यहाँ पे स्क्लेरिड्स जो है, दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर मैकेनिकल रिजिडिटी एज वेल एज इलास्टिसिटी. ओके, फाइबर्स का फंक्शन है टू गिव मोर मैकेनिकल स्ट्रेंथ. ओके, ये दोनों भी प्लांट्स के लिए बहुत जरूरत है, राइट. यू हैव सीन द कोकोनट लीव्स, कितने बड़े बड़े लीव्स होते हैं. कोकोनट को हम कल्प वृक्ष बोलते हैं ना, कोकोनट ट्री वी कॉल इट कल्प वृक्ष बिकॉज उसका हर एक पार्ट यूजफुल है. कोकोनट ट्री के लीव्स में नहीं खाते, वो तो पतले पतले कंपाउंड लीव्स होते हैं, रखेंगे कहाँ खाना. बनाना लीफ में खाते हैं. ओके, हाँ हाँ हाँ, ओके. कोकोनट में तो इतने इतने से रहते, क्या रखेंगे ना, राइट. एक एक पकोड़े रखने पड़ेंगे लाइन में. ओके, बनाना लीफ में खाया जाता है बिकॉज सिंपल लीफ चाहिए ना, प्लेट के शेप में, राइट. बट यस, फाइबर्स दोनों में रहते हैं. ओके, कोकोनट में अच्छा खासा फाइबर्स होते हैं. जैसे गाँव के अगर घरों में देखेंगे तो घर का जो रूफ है उसमें भी ऐसे सूखे पत्ते वगैरह डाले जाते हैं ना, एंड उसको कितना ठंडा रखते हैं, राइट. सो ये सब फाइबर्स के वजह से. ओके, इसके लर्न क्या मैं समझाऊ, ठीक है. सो दैट वाज ऑल अबाउट सिंपल परमानेंट टिश्यू, पैरेन्काइमा, कोलेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा. एनी डाउट? ओके, नाउ द नेक्स्ट पार्ट इज कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू. हम धीरे धीरे और कॉम्प्लेक्सिटी की तरफ बढ़ रहे हैं, राइट. सो कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू में वी आर टॉकिंग अबाउट वैस्कुलर टिश्यू, राइट. ओके, नाउ इमेजिन दिस वे. ओके, मेरा व्हाइट बोर्ड दिख रहा है? ओके, नाउ सी इन जनरल एनी प्लांट, ठीक है, कोई भी प्लांट, जस्ट तो सॉइल है, सॉइल के नीचे है उसका रूट्स, करेक्ट, रूट्स विद इट्स ब्रांचेस, है ना, सिंपल. एंड रूट्स ऊपर कंटिन्यू होता है इनटू द स्टेम, स्टेम में से आएंगे ब्रांचेस,
करेक्ट, ब्रांचेस के ऊपर होंगे लीव्स, राइट, द लीव्स आर समवॉट लाइक दिस, एंड ब्रांच में से जो लीफ का स्टॉक है विच इज कॉल्ड एज द पीटीओल, यू रिमेम्बर मॉर्फोलॉजी, राइट, ये पीटीओल कंटिन्यू होकर यू विल गेट द मिडरिप, एंड मिडरिप में से निकलेंगे वेन्स, एंड वेन्स के होंगे ब्रांचेस कॉल्ड वेनलेट्स, करेक्ट. ये एक नॉर्मल जस्ट एक प्लांट के बारे में बता रहा हूं. व्हाई आई एम टेलिंग दिस, ये जो रूट है, रूट के टिप में होता है रूट हेयर. देर आर लॉट्स ऑफ रूट हेयर प्रेजेंट, राइट. रूट्स का, रूट्स के फंक्शंस क्या है? टू मेन फंक्शंस, टू अब्सॉर्ब न्यूट्रिएंट्स फ्रॉम द सॉइल, न्यूट्रिएंट्स एंड मिनरल्स फ्रॉम द सॉइल. न्यूट्रिएंट्स एंड मिनरल्स, नहीं सर, मिनरल्स, मिनरल्स ही न्यूट्रिएंट्स है ना उसके. हाँ हाँ सॉरी, मिनरल्स एंड वाटर. हाँ, तो ऐसे बोलना है कि टू अब्सॉर्ब वाटर कंटेनिंग द डिसॉल्व्ड मिनरल्स, ओके, टू अब्सॉर्ब वाटर कंटेनिंग द डिसॉल्व्ड मिनरल्स फ्रॉम द सॉइल. हाँ, एंड सेकंड फंक्शन, टू गिव स्ट्रेंथ टू द प्लांट. नहीं, सपोर्ट, सपोर्ट, ओके. रूट्स के दो फंक्शंस अगर दो वर्ड्स में बोलेंगे तो फर्स्ट वर्ड एब्जॉर्प्शन, सेकंड वर्ड एंकरेज. तो एंकर द प्लांट टू द सॉइल, कि जड़े कट गए तो प्लांट कितना भी बड़ा हो वो गिर नहीं. गॉट इट? तो यहां से पानी एब्जॉर्ब हुआ, root hair is the one which absorbs. From the root hair, where does the water go? Wellets. Okay, aise karta hu. The first absorption is from the root hair. Root hair se next part, immediate next part, pani kahan jayega? It will go to the secondary roots. Then branches ke upar the root hairs were there. From there it will go to the primary roots. Correct? Primary roots se it will go to the main stem or the trunk. Zameen ke bahar aayega. Right? From the trunk, where it will go? Branches. Right? ब्रांचेस के बाद ऑन द ब्रांचेस देर आर लीव्स प्रेजेंट. तो ब्रांचेस में से सबसे पहले जाएगा पीटीओल में. पीटीओल कंटिन्यू होके बनता है मिडरिप. मिडरिप में से निकलते हैं वेन्स. वेन्स में से निकलते हैं एंड वेनलेट्स के बाद दिस वाटर अल्टीमेटली फाइंड्स इट्स वे इनटू द mesophyll tissue. Correct. So what I'm trying to show over here is ki matlab plants mein there is such a big pathway, okay, where the water is absorbed from the soil and where it goes all the way into the leaf tissues. So itna lamba jab isko plant mein pathway mein jana hai, and that too against gravity, so it has to have a very good supporting tissue for that. वो कंडक्टिंग टिश्यू है जाइलम, कि रूट हेयर में अंदर आते ही सेकेंडरी रूट से लेकर मेसोफिल वेनलेट्स तक ये पानी जा रहा है सिर्फ जाइलम टिश्यू से. सो इट्स लाइक देयर आर टू सच मेन पाइपलाइंस विद इन द प्लांट. एक है जाइलम, दोनों में वन वे ट्रैफिक है. जाइलम इज देयर फॉर कंडक्शन द एब्सॉर्ब्ड वाटर विद द मिनरल्स from the root hair all the way to the leaves. Ab imagine kar jo bahut bade bade trees hote, okay, where the root hair must be present and where the topmost leaf with the mesophyll must be present, kitna lamba distance. Hum log ne ek bada sa banyan tree dekha tha, you remember, correct? To uska root hair kahan rahega?
एंड देयर इज कंटीन्यूअस एब्जॉर्प्शन इनसाइड. तो जाइलम कितना मजबूत होगा, राइट, एंड दैट टू कंटीन्यूअसली गोइंग ऑन. ओके, तो ये जाइलम का सबसे बड़ा पार्ट है. नाउ द थिंग इज, जाइलम टिश्यू प्लांट्स में है, बट दिस हैज बीन डेवलप्ड ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ एवोल्यूशन. कि लोअर प्लांट्स में जाइलम टिश्यू था ही नहीं. यू डिड नॉट कम अक्रॉस एनी जाइलम और फ्लोएम टिश्यू इन द केस ऑफ थैलोफाइटा एंड ब्रायोफाइटा, बिकॉज वो सब ग्राउंड फ्लोर फ्लैट से, स्टेयरकेस लिफ्ट का जरूरत ही नहीं है. बट देन वो मल्टी स्टोरी टावर्स बनने लग गए. यू रिकलेक्ट जिम्नोस्पर्म्स, कितने टॉल ट्रीज, सेक्वोया, सेम्परवियरेंस वगैरह, सो आसमान को छूते हैं, है ना. नीचे से देखेंगे तो क्लाउड्स कवर्ड रहेगा, दिखेगा भी नहीं कैनोपी किधर. इमेजिन पानी कितना ऊपर जाता होगा. That is because of xylem tissue. So during the course of evolution, you can understand how this vascular tissues have evolved. इतना मजबूत हो गया कि पानी को ऐसे पकड़ के ऊपर खींचने लगा. Similarly, leaves तक पानी पहुंचाने का काम हो रहा है. तो leaves में ये जो water है, ये उसका raw material है. This is required so that it can carry out photosynthesis, produce the organic matter. And जो ऑर्गेनिक मैटर बन रहे हैं वो सिर्फ लीव्स तक नहीं रहना चाहिए, इट शुड रीच एवरी पार्ट ऑफ द प्लांट इंक्लूडिंग सम पार्ट्स अंडरग्राउंड इन सम ऑफ द स्पीशीज. तो उसके लिए दूसरा पाथवे जरूरी है, दैट इज द फ्लोएम टिश्यू. इसीलिए जाइलम एंड फ्लोएम टिश्यू आर कंडक्टिंग टिश्यूज और वैस्कुलर टिश्यूज विच आर वेरी नेसेसरी फॉर द प्लांट्स. एंड जब से ये प्लांट एवोल्यूशन में जाइलम एंड फ्लोएम जैसे जैसे इवॉल्व हुए टेरिडोफाइटा से, that was the reason plants were able to gain such great heights. इसके बिना ये प्लांट का इतना ऊंचाई पहुंच ही नहीं सकता था, टॉल ट्रीज वगैरह बनते ही नहीं थे. That was the result of this evolutionary feature. Okay, समझा xylem and phloem का main introduction properly. Okay, so coming back to this, so now you have the complex permanent tissue, जिसमें सबसे पहले हम देखते हैं xylem. And as I said, xylem consists of lignified tissue. Okay, तो इसका cells अगर हम देखेंगे तो you can see the cell walls, ये काफी thick होते हैं. Okay, they are composed of hollow, non-living cells. इसमें जो xylem parenchyma है सिर्फ वो living part है. Because it's a normal parenchyma cell. But otherwise, बाकी के जो xylem के components हैं वो non-living है. इसका मेन काम क्या है, दे आर लाइक पाइपलाइंस, पानी ऊपर चढ़ाना. तो न्यूक्लियस रख के कोई फायदा नहीं. ओके, इट विल हिंडर द वे, दैट्स व्हाई दे आर हॉलो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स. इट्स लाइक जस्ट सिलेंडर्स वन आफ्टर द अदर, लिग्निफाइड वॉल्स. तो ये जाइलम वेसल्स है, देखो. तो सम वेसल्स आर लार्ज इन साइज, सम आर स्मॉल इन साइज. तो छोटे वालों को ट्रकीड्स बोलते हैं, बड़े वालों को वेसल बोलते हैं. थिक सेल वॉल. Okay, ये TS में दिखेगा, ट्रांसवर्स सेक्शन, लाइक यू टेक अ क्रॉस सेक्शन. अगर मैं स्टेम का LS लेता हूँ, लॉन्जिट्यूडिनल सेक्शन, तो मुझे यही पाइपलाइन ऐसे दिखेंगे. तो व्हेन यू टेक एन LS लाइक दिस, सो ऑन द वॉल्स ऑफ द जाइलम आई कैन ऑल्सो कम अक्रॉस सम थिकनिंग्स. तो उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है. ओके, बिकॉज समटाइम्स the water can go with a greater force. So, ye xylem ke pipeline toot na jaye, iske liye itna thickening bhi provide karta. Okay, so along with the function of conduction, it is also providing mechanical support to the plant. Dono kaam kar rahe hai. Okay, so ye dekhna. Xylem ke char components. Okay, you have xylem tracheids, the xylem vessels, xylem fibers and xylem parenchyma. Okay, so when you talk about tracheids, ye dekhna. Okay, so here difference kya hai na, in the case of pteridophytes and gymnosperms, there are xylem tracheids, parenchyma and fibers. Okay, but xylem vessels jo hai, you will find this only in angiosperms. ओके, ये भी पॉइंट याद रखना है.
तो कैसा है कि ट्रकीड्स आर मोर ऑफ इलोंगेटेड स्ट्रक्चर्स लाइक दिस, जो फाइबर्स की तरह दिखेगी विथ सम एंड वॉल्स लाइक दिस. तो ट्रकीड्स के दो फंक्शन हैं, एक तो कंडक्शन एंड दूसरा प्रोवाइडिंग मैकेनिकल स्ट्रेंथ. तो जिम्नोस्पर्म्स तक ट्रकीड्स ही थे जो दो काम कर रहे थे. जब एवोल्यूशन हुआ तो ट्रकीड्स बाइफर्केटेड एंड गेव राइज टू टू डिफरेंट टिश्यूज, फाइबर्स एज वेल एज वेसल्स. तो वेसल्स सिर्फ कंडक्शन का काम कर रहे हैं, फाइबर्स सिर्फ स्ट्रेंथ का काम कर रहे हैं. So that is another evidence to indicate that angiosperms have evolved from the gymnosperms. Because the vessels you can find only in angiosperms. Okay. So xylem tissue ke saath jo fibers present hain, wo xylem fibers hain. They are nothing but sclerenchyma fibers. Jo abhi humne structure dekha. But wo xylem ke saath present hain, isliye xylem fiber bolte hain. Similarly, jo xylem parenchyma hain, they are the same as the normal parenchyma cells, which we just saw. But they are present along with the xylem, isliye xylem parenchyma. Okay? Understood the difference between all? ठीक है? So, you देख. Tracheids and vessels. Tracheids का जिसमें मैंने बताया, elongated, narrow, tube-like. ऐसे रहते tracheids. Okay? Tracheids are found alone in the wood of ferns and gymnosperms, but vessels are only found in angiosperms. And vessel ka structure dekhna kaisa hota hai? Okay, ekdam larger cylinder jaisa, and dono vessels ke ends mein you can see an opening present. Usko perforation plate karke bolte hain. Okay, so this is more efficient in conduction as compared to the tracheids. ओके तो इसका मेन फंक्शन है ट्रकीड्स का कंडक्शन ऑफ वाटर एंड मिनरल्स एंड गिविंग मैकेनिकल सपोर्ट. वेसल्स का फंक्शन है कंडक्शन फ्रॉम द रूट टू द लीव्स एंड गिविंग मैकेनिकल सपोर्ट आल्सो टू सम एक्सटेंट, बट ट्रकीड्स कैन गिव बेटर मैकेनिकल सपोर्ट एज कंपेयर्ड टू द वेसल्स. ठीक है, समझा यहां तक अच्छे से सब? ठीक है, ओके. हाँ, xylem parenchyma, ये देख. Now this is nothing but normal parenchyma cells associated with the xylem. तो इसमें thin cell wall होते हैं, cellulose present रहते हैं, and इसमें storage का function. तो xylem parenchyma क्या store करेगा? Starch, oil, and other such pigment molecules and और इस तरह के substances, depending upon the species. Okay, but they will be present along with the xylem. Okay, now when it comes to plants, you know what is wood? What is that? Wood kya hota hai? Now you will say lakdi. Correct hai, but strong part of tree. Okay. Yes, it is a very strong and hard and a durable part of a tree. And इसलिए जो commercially important wood है उसको हम timbers भी बोलते हैं, right? But plant science point of view या plant anatomy point of view, wood जो है वो सिर्फ xylem. Wood का scientific name बोल सकते हैं secondary xylem. Okay, मैंने secondary growth के बारे में बोला था. प्राइमरी ग्रोथ मतलब इंक्रीज इन द लेंथ ऑफ द प्लांट, सेकेंडरी ग्रोथ मतलब इंक्रीज इन द थिकनेस. तो इमेजिन अ मैंगो प्लांट विच इज ग्रोइंग, कि प्राइमरी ग्रोथ में सिर्फ लंबाई बढ़ रहे हैं, बट जैसे जैसे बढ़ रहे हैं उसका चौड़ाई भी बढ़ रहे हैं. एंड दैट इज बिकॉज ऑफ द कैम्बियम टिश्यू, यू रिमेंबर दैट. तो कैम्बियम टिश्यू क्या करेगा? इट विल एड मोर जाइलम आउटसाइड, मोर फ्लोएम इनसाइड बाय इट्स मेरिस्मेटिक एक्टिविटी. तो कैम्बियम जो एक्स्ट्रा जाइलम डाल रहे हैं, दैट इज द सेकेंडरी जाइलम, वो उसका वुड है. ओके, तो सेकेंडरी जाइलम इज द वुड, एंड वुड कंसिस्ट ऑफ फाइबर्स एज वेल एज वेसल्स एंड ट्रकीड्स आल्सो. ओके, तो वुड के फाइबर अगर हम बोलते हैं जाइलम फाइबर, दे आर नथिंग बट स्क्लेरेंकाइमा फाइबर्स.
सो दे हैव थिक वॉल्स, यू कैन सी द डिफरेंस ओवर हियर, देख ओके, ट्रकीड कैसे दिख रहा है, फाइबर कैसे दिख रहा है, एंड ये वेसल. All three of them have something called pits on their walls. Okay, अभी you can imagine कि एक बड़ा सा tree है, roots पानी absorb किए जा रहे हैं, बहुत ऊपर तक पहुंचाना है. तो from the base till the top, there cannot be just one vessel, right? अगर एक ही vessel रहेगा तो उसमें क्या हो जाएगा कि vessel के अंदर कोई blockage आ गया suppose, तो conduction वैसे ही रुक गया पूरा, plant सूख जाएगा. So in order to avoid that, there are pits on the walls. Okay, when the conduction is going on, if at all there is any kind of a blockage on the vessel, so through these pits, the water can pass on to the adjacent vessels and the conduction will continue. So ye pits ka advantage kya ho gaya? Ki it is able to ensure that there is a continuous conduction inside the plant going on. That is necessary. समझा मैकेनिज्म अच्छे से. ओके, सो दैट इज वुड फाइबर. ठीक है, अब प्राइमरी जाइलम जो होते हैं, जो सबसे पहले नए ग्रोथ के टाइम पे जो जाइलम टिश्यू आते हैं, दैट इज द प्राइमरी जाइलम. उसके क्लासिफिकेशन टू टाइप्स. ओके, सी द सेक्शन. स्टेम का अगर हम सेक्शन देखते, स्टेम या रूट या किसी का भी, तो उसके अंदर जो जाइलम टिश्यू है, यू कैन आइडेंटिफाई द जाइलम टिश्यू बाय दिस थिक वॉल्स. ये जो बड़े बड़े सेल्स ऐसा दिख रहे हैं ना, ये जाइलम. तो जाइलम को ब्रॉडली क्लासिफाई करना है डिपेंडिंग अपॉन द स्टेज ऑफ फॉर्मेशन. देन देयर आर टू टाइप्स, यू हैव मेटाजाइलम एंड यू हैव प्रोटोजाइलम. ओके, तो दोनों को ध्यान से देख, मेटाजाइलम एंड प्रोटोजाइलम. व्हाट इज द मेन डिफरेंस यू आर एबल टू सी? It is the size. Size. Na? Metaxylem is larger in size. Protoxylem are small in size. तो वैसे ही याद रखना है. Meta मतलब कैसे मोटा, बड़ा. Okay. Proto मतलब चिंटू सा, छोटा सा. So that way you can remember. Okay. So depending upon the stage of formation, xylem is of two types: metaxylem and protoxylem. Okay. Now observe the position of the protoxylem and metaxylem. Okay, in the other part of this lesson, we are going to see anatomy. So, उसमें कैसा है? You are going to learn about the stem and the root and its internal structure. So, कैसा है कि stem का structure अगर हम देखेंगे ना, you will see that the metaxylem is present towards the outer part. Protoxylem is present towards the inner part in the stem. एंड इसका ठीक उल्टा दिखेगा रूट के टाइम, वेयर द मेटाजाइलम गोज इनसाइड, प्रोटोजाइलम इज आउटसाइड. ओके, तो जो रूट में जो पोजीशन दिखाई दे रहा है, वेयर द मेटाजाइलम इज इनसाइड एंड द प्रोटोजाइलम इज आउटसाइड, उसको बोलते हैं एक्सार्च कंडीशन. एंड जो स्टेम में नजर आ रहे हैं, उसको बोलते हैं एंडार्च कंडीशन, डिपेंडिंग अपॉन द प्लेसमेंट ऑफ मेटाजाइलम एंड प्रोटोजाइलम. समझा? ओके, इतना याद रखना है. ठीक है, ओके. जाइलम टिश्यू इज क्लियर प्रॉपरली? ओके, सो आफ्टर द जाइलम, नाउ लेट्स टेक अ लुक एट द फ्लोएम टिश्यू. ठीक है, तो जाइलम का फंक्शन भी समझ में आ गया कि इट इज फॉर द कंडक्शन ऑफ वाटर विद द डिसॉल्व्ड मिनरल्स. So there is a word which is used commonly, जिसको बोलते हैं sap. Okay, that is SAP sap. जो भी xylem absorb कर रहे हैं ना, it is not only water, it is water containing the dissolved minerals. ठीक है? तो अभी next function आता है, next issue आता है phloem का. कि leaves में photosynthesis हो गया, organic matter production हो गया. Now this organic matter has to be distributed to every part of the plant. राइट, कि जैसे प्लांट में रिप्रोडक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू अगर देखते हैं, तो देर इज अ फ्लावर. तो फ्लावर में जब फर्टिलाइजेशन होता है, सो दैट ओवरी ऑफ द फ्लावर अल्टीमेटली डेवलप्स एंड प्रोड्यूसेस द फ्रूट. वो फ्रूट जिसका पल्प हम लोग खाते, राइट? तो फ्रूट में वो पल्प प्लांट के अंदर, वो वहां तक कैसे पहुंचा?
देर विल बी सम टिश्यू, वहां पे बनता तो है नहीं, राइट? तो मैंगो प्लांट पे मैंगो के फल लटक रहे हैं, ओके? इतना टेस्टी जूसी डेलिशियस पल्प है वहां पर, वो उस प्लांट के लीव्स के लीव्स के मीजोफिल में बना है, वहां से ट्रांसलोकेट होकर इट हैज कम डाउन टू द फ्रूट. इट इज बिकॉज ऑफ द फ्लोएम टिश्यू टू सम एक्सटेंट यू आर एबल टू गेट दैट टेस्टी फ्रूट, करेक्ट? तो फ्लोएम टिश्यू के कंपोनेंट्स अगर बोला जाए तो फर्स्टली यू आर हैविंग द सीव ट्यूब्स, ओके? देन यू हैव कंपेनियन सेल्स फॉलोड बाय फ्लोएम फाइबर्स एंड लास्टली फ्लोएम पैरेन्काइमा, ओके? अभी सीव ट्यूब्स, नाउ जैसे जाइलम में एक्सेप्ट फॉर द जाइलम पैरेन्काइमा ऑल अदर सेल्स आर नॉन लिविंग सेल्स, बट फ्लोएम टिश्यू में ऑल ऑफ देम आर लिविंग सेल्स, ओके? तो ये जो सीव ट्यूब्स है, नाम से ही पता चल रहा है, दे आर ट्यूब्स, सो दे आर इन्वॉल्व्ड इन द कंडक्शन. तो एलएस में अगर देखेंगे तो इट विल लुक लाइक दिस, दे आर इलोंगेटेड ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स एज यू कैन सी, ओके? तो ये भी एक तरह से पाइपलाइंस ही है, बट डायरेक्शन अलग है. लीफ से होते हुए इट हैज टू गो डाउन टू एवरी पार्ट ऑफ द प्लांट, ओके? सो एक सीव ट्यूब और दूसरे सीव ट्यूब के बीच में जो जंक्शन है उसको बोलते हैं सीव प्लेट, एंड उस सीव प्लेट में छोटे छोटे पोर्स होते हैं, गैप्स होते हैं, जिनको बोलते हैं सीव पोर्स. जैसे इमेजिन करके घर में अगर मस्त गरम तेल में भजिया तल रहे, तो व्हेन योर मॉम प्रिपेयर्स दैट, तो गरम तेल से भजिया निकालने के लिए छाननी जैसा यूज करते, पता है? सो दैट द एक्स्ट्रा ऑयल कैन रिमूव एंड यू कैन जस्ट गेट दैट हॉट टेस्टी पकोड़ास विद यू. तो वो जो छाननी जैसा रहता है ना, दिस सीव प्लेट एंड द सीव पोर अपीयर्स लाइक दैट. ये देख डायग्राम, ओके? छाननी जैसा इमेजिन करना, ठीक है? तो सीव ट्यूब्स, सीव प्लेट्स, सीव पोर्स, समझा डिफरेंस? एंड बिटवीन वन सीव ट्यूब एंड द अदर देर आर प्रोटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड्स विच आर कनेक्टेड, मतलब दे आर कनेक्टेड. बट और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे याद रखना है सीव ट्यूब्स का, कि दे आर लिविंग सेल्स बट दे डू नॉट हैव अ न्यूक्लियस, एक्सेप्शनल है. लिविंग सेल होते हुए भी न्यूक्लियस नहीं है, तो कैसे काम करते हैं? दूसरे सेल्स वो यस, इट्स लाइक अगर उनमें न्यूक्लियस होता ना तो कंडक्शन इफेक्ट हो जाता था, बिकॉज उसमें से शुगर मॉलिक्यूल्स ट्रांसलोकेट हो रहे हैं, मेनली सुक्रोज, राइट? सो न्यूक्लियस वुड हैव कॉज्ड एन ऑब्स्टेकल, इसीलिए नेचर ने उसको लिविंग सेल रखा बट विदाउट अ न्यूक्लियस, ओके? बट लेट अस टेक अ लुक के विदाउट अ न्यूक्लियस ऑल्सो हाउ इट मेंटेन्स इट्स एफिशिएंसी. For that, every sieve tube has been given a companion cell. अब नाम में देखना, what is the literal meaning of the word companion? The word companion has come from the word company. Yes, kind of a best friend, yeah. ऐसे बोलते हैं ना, he always reliable. तो यहाँ पे सीव ट्यूब और कंपेनियन सेल के बीच में गहरी दोस्ती. एंड कंपेनियन सेल्स आर लिविंग सेल्स हैविंग देयर ओन न्यूक्लियस, बट वो न्यूक्लियस दोनों के फंक्शनिंग को हेल्प करता है, ओके? दे आर एसोसिएटेड विद द सीव ट्यूब्स. तो यहाँ पे ध्यान डायग्राम में ध्यान से देख, दिस इज वन सीव ट्यूब एंड उसके साथ ये कंपेनियन सेल. एवरी सीव ट्यूब हैज गॉट इट्स ओन कंपेनियन सेल, उसका साइटोप्लाज्म डेंस है, सारे सेल ऑर्गेनल्स प्रेजेंट हैं, मेटाबॉलिक एक्टिविटी इज वेरी इंटेंस, हैविंग इट्स ओन न्यूक्लियस. तो इसका जो न्यूक्लियस है ये दोनों का ख्याल रखता है. एंड इसमें ऐसा भी रिपोर्टेड है कि व्हेन द सीव ट्यूब विल बिकम डेड फॉर एग्जांपल समटाइम्स, तो उसके साथ साथ वो कंपेनियन सेल भी डेड हो जाता है. इमेजिन, साउंड्स रोमांटिक बट इट इज ट्रू, ओके? विद इन अ फ्लोएम टिश्यू बिटवीन सेव ट्यूब एंड कंपेनियन सेल,
समझा, एग्जाम में ऐसे वर्ड लिखना मत, ओके, बट यू नो व्हाट इज दैट, ठीक है। तो ये सीव ट्यूब एंड कंपेनियन सेल का खास पॉइंट, बट ऑब्वियसली कंपेनियन सेल का अलॉन्ग विद रेगुलेटिंग द सीव ट्यूब, इट ऑल्सो हेल्प्स द सीव ट्यूब इन इट्स फंक्शनिंग कंडक्शन। कि लीफ के मीजोफिल से निकल कर जो ऑर्गेनिक मैटर निकलेगा तो नियरेस्ट फ्लोएम टिश्यू में जाएगा, तो इट विल फर्स्ट गो इन टू द कंपेनियन सेल, देन द कंपेनियन सेल विल ट्रांसफर दैट टू सीव ट्यूब, एंड फिर सीव ट्यूब से वो प्लांट के दूसरे पार्ट में जाएगा। सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, गॉट इट। देन कम्स फ्लोएम फाइबर्स, तो जैसे नाम है वैसी, ओनली थिंग इज दैट इट इज एसोसिएटेड विद द फ्लोएम टिश्यू, स्क्लेरेन्काइमेटस में। इसका काम सिर्फ मैकेनिकल सपोर्ट है, फ्लोएम जो ट्रांसलोकेशन का काम कर रहा है वो उसका फाइबर्स का कोई रोल नहीं। ट्रांसलोकेशन इज टेकन केयर ऑफ बाय ओनली द सेव ट्यूब्स एंड कंपेनियन सेल्स, ओके। एंड द लास्ट पार्ट इज फ्लोएम पैरेन्काइमा, अगेन द सेम पैरेन्काइमेटस सेल्स, नथिंग सिग्निफिकेंट। ये फ्लोएम टिश्यू के साथ एसोसिएटेड है, so they are helping in the lateral transport and also to store the food. Lateral transport का मतलब क्या है कि जैसे ये एक stem है, okay? Consider this as a stem. तो अंदर से phloem tissue से material आ रहा है, but बीच बीच में material को sides की तरफ भी पहुंचाना है, okay? That is lateral transport. ये जो ऊपर से नीचे का transport है उसको longitudinal transport बोलते हैं, एंड सेंटर टू पेरीफेरी का जो ट्रांसपोर्ट है दैट इज कॉल्ड लैटरल ट्रांसपोर्ट, ओके। तो स्टोरिंग द फूड इज ऑल्सो अनदर फंक्शन ऑफ पैरेन्काइमा। अंडरस्टूड अबाउट फ्लोएम टिश्यू प्रॉपरली, ठीक है, ओके। नाउ अभी जाइलम वाटर कंडक्ट करता है और फ्लोएम फूड ट्रांसलोकेट करता है, ये हम कैसे कंफर्म करते हैं? दिस वन वेरी इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट टू प्रूव दैट, ओके। इसको बोलते हैं गर्डलिंग या रिंगिंग टेक्निक, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं, एनी टॉल प्लांट इज सिलेक्टेड, ठीक है, एंड व्हेन यू अप्रोच अ प्लांट तो उसमें क्या होता है कि सबसे पहले यू विल गेट अ बार्क, बाहर बार्क मिलेगा, एंड बार्क को अगर हम छील देते हैं तो अंदर मिलेगा वुड। तो जो बार्क है दैट इज द फ्लोएम टिश्यू, एंड जो अंदर वुड है वो जाइलम टिश्यू, ओके। तो वी नो वेरी वेल दैट द वुड कंटेनिंग द जाइलम इज कंडक्टिंग द वॉटर विद द डिसॉल्व मिनरल्स अबव द प्लांट, अबव इंटरनल इन द प्लांट, ओके। एंड जाइलम जो फ्लोएम टिश्यू है विच इज देयर इन द बार्क, वो क्या कर रहे हैं, ट्रांसलोकेटिंग द फूड डाउनवर्ड्स। तो हम लोग क्या करते हैं, एक एक्सपेरिमेंट के लिए we remove a portion of the bark as you can see, जिसको बोलते हैं गर्डल। तो एक पोर्शन में बार्क का जो कनेक्शन था वो टूट गया, ओके। तो आफ्टर अ फ्यू डेज इन दैट सेम प्लांट व्हाट यू ऑब्जर्व इज कि द प्लांट रिमेन्स अलाइव, बट ये जो गर्डल था, गर्डल के ऊपर वाले हिस्से में दिस बार्क पोर्शन हैज बिकम स्वोलन, नीचे वाला ऐसे ही As it is. ये जो swollen portion है bark का, that is the one containing the accumulated materials, because ऊपर से phloem tissue में आ रहा है but बीच में कट गया रास्ता, तो यहाँ जमा हो गया। तो it indicates what, कि phloem is the one involved in translocation, ऐसे दिखते हैं। तो ये prove कर रहे हैं कि translocation of the food material takes place through the sieve tube of phloem. Very nicely proved by this experiment. Clear about this? Okay. तो ये अगर ज्यादा टाइम तक कर दिया और मेन स्टेम में अगर कर दिया सपोज इस तरह का गर्डल बना के, तो प्लांट कैन डाई, बिकॉज प्लांट के लोअर पार्ट को खाना ही नहीं मिल रहा है ना। तो लोअर पार्ट अगर खराब हो गया, रूट्स अगर डैमेज हो गया, तो पूरा प्लांट वैसे ही गिर जाएगा। सो दैट्स वाई जाइलम एंड फ्लोएम बोथ आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द प्लांट्स, ठीक है। यहां तक समझा अच्छे से? सो दैट फिनिशेस विद द डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लांट टिश्यूज, सिंपल एंड कॉम्प्लेक्स बोथ, ओके। वन स्मॉल पार्ट वी हैव टू सी कॉल्ड टिश्यू सिस्टम्स इन प्लांट्स।
ये टिश्यू सिस्टम एक बार समझ में आ गया ना, देन द एनाटॉमी पार्ट विच वी विल सी नेक्स्ट टाइम विल बी इजी टू अंडरस्टैंड. ओके, प्लांट टिश्यू सिस्टम का मतलब क्या है कि वन टू और मोर टाइप्स ऑफ टिश्यूज प्रेजेंट टुगेदर इज कॉल्ड टिश्यू सिस्टम. ओके, तो सबसे पहला टिश्यू सिस्टम जो प्लांट्स में है दैट इज कॉल्ड एज एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम. ना एपिडर्मिस का मतलब क्या है, इट इज द कवरिंग. एपी मतलब अबाव, डर्मिस मतलब कवरिंग या स्किन. तो एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम मतलब देयर इज वन आउटर वन रो ऑफ सेल्स कॉल्ड एपिडर्मिस जिसके ऊपर एक कवरिंग सेल वॉल होता है. नाउ दिस एपिडर्मिस is the protective layer of any plant, whether it is the root or the stem or the leaf or any other part. कि plant के कोई भी organ में से अगर मैं उसका section लेकर study करता हूँ, so the first thing which I will come across is the epidermis. Normally one layer होता है, some plants they have more than one layers also. Okay, epidermal tissue system. ये देखो, ये leaf का epidermis है. कैन यू टेल ये जो छोटे छोटे पोर्स दिख रहे हैं वो क्या है, यहाँ पर भी देखना. ये जो पोर्स जैसे दिख रहे हैं व्हाट आर दे, यहाँ पर भी देखना, ये डंबल शेप दिख रहे हैं, ये सारे एपिडर्मल सेल्स. नहीं वो उसके अंदर है, जो ग्रीन ग्रीन दिख रहा है वो क्लोरोप्लास्ट है पूरा. बट ये जो पर्पल कलर में जो दिख रहा है ना, पिंकिश पर्पल वॉट एवर, girls are better at identifying colors. तो ये कौन सा है, do you remember something called stomata? okay, हाँ stomata. okay, ये जो openings दिख रहे हैं ये stomata. तो epiderm में green ही रहता है ना, green ही रहता है, but इसको कैसे ना microscope के अंदर रख के stain किया हुआ है ना, तो sometimes they can take up a stain. Yes, sir. Okay. ये देखना ये भी. तो when you talk about epidermal tissue system, it is not just the cells of the epidermis. उसके साथ साथ और भी चीजें associated है, जैसे ये stomata. Okay. So along with that, you can also find, जैसे ये roots का epidermis अगर हम देखते हैं, तो roots can also have this small hair-like outgrowths coming out. ये देखना, ये epidermis के cells है और उसमें से निकल रहे root hair. So that is also part of epidermal tissue system. So root hair looks like this, very tiny, and ये जो है ये trichome जैसा बोल सकते, जहाँ you can imagine insectivorous plant. Okay, जैसे sundew plant, उसमें बहुत सारे इस तरह के outgrowths होते हैं जिसमें पूरा वो digestive liquid रहते हैं, तो insect आएगा उसको पकड़ लेगा. So that arises from the epidermis. Okay, so stomata या root hair वगैरह जो भी बोलते हैं, every species will have the different number and the arrangement of it. कुछ plants होते हैं, कुछ ऐसे species होते हैं जिनमें epidermal tissue system में besides the epidermis there is nothing else associated with it. Even that is possible. So it varies from one species to another. Okay, next. एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम के बाद आएगा द ग्राउंड टिश्यू सिस्टम. ग्राउंड टिश्यू का मतलब है, जैसे ये वाला सेक्शन देख, कि आउटर मोस्ट लेयर ऑफ सेल्स दैट यू आर सीइंग इज द एपिडर्मिस, इनर मोस्ट वन यू कैन सी वैस्कुलर बंडल्स, इन बिटवीन जो स्पेस है वहां ग्राउंड टिश्यू. ओके, बिलो द एपिडर्मिस अबव द वैस्कुलर बंडल्स, तो एक प्रॉपर अरेंजमेंट होता है. वी विल सी दैट इन द सेक्शंस व्हेन वी स्टडी नेक्स्ट टाइम, बट ये पॉइंट्स अभी याद रखेगी ना तो सेक्शन समझने में ज्यादा आसानी होगा. ओके, कि देयर इज वन एपिडर्मिस, इंटरनली देयर इज अ वैस्कुलर बंडल, एंड दोनों के बीच में जो खाली मैदान पड़ा हुआ है वो ग्राउंड टिश्यू, विच इज मेनली कंसिस्टिंग ऑफ पैरेन्काइमेटस सेल्स. तो कॉर्टेक्स हो गया या अंदर का पिथ हो गया. Okay, sometimes it can also have collenchyma, but mainly उसमें होते हैं parenchyma cells. तो यहाँ सारा जो tissues है, parenchyma जो पूरा भरा हुआ है, वहाँ सिर्फ स्टोरेज का फंक्शन. और अगर लीव का मीजोफिल है जो ग्राउंड टिश्यू बोलते हैं, तो यहाँ क्लोरेनकाइमा जो फोटोसिंथेसिस करता है.
Okay. Then the third one is the vascular tissue system. जो सबसे इनर मोस्ट है, which is very important for plants. And now you know that vascular tissue system का मतलब है, it will have xylem and phloem. And along with that, it will also have the cambium tissue in some plants. Cambium भी meristematic होता है. It is the one that divides and produces more xylem and more phloem. Okay, but that is also associated with vascular tissue systems. तो वैस्क्यूलर टिश्यू सिस्टम में जाइलम एंड फ्लोएम का मिलाकर जो एक सेट बन रहा है अलोंग विद द कैम्बियम आल्सो इफ इट इज प्रेजेंट वी कॉल इट वैस्क्यूलर बंडल. ओके, तो वैस्क्यूलर बंडल्स का जो अरेंजमेंट है वो अलग अलग टाइप्स है. जैसे मेन दो टाइप है, द वैस्क्यूलर बंडल कैन बी ओपन और क्लोज्ड. ओपन वैस्क्यूलर बंडल का मतलब है you can see this is one complete xylem vascular bundle. Lower part consists of xylem, upper part consists of phloem. दोनों के बीच में अगर cambium present है तो open vascular bundle, और दोनों के बीच में अगर cambium नहीं है तो closed vascular bundle. इसको open करके क्यों बोलते हैं? Because cambium is the one that can divide and produce more sets of xylem and phloem. तो इट इज ओपन टू फर्दर ग्रोथ, इसलिए ओपन वैस्कुलर बंडल. कैम्बियम टिश्यू है ही नहीं तो फर्दर ग्रोथ ब्रांचिंग होगा ही नहीं, दैट्स व्हाई क्लोज्ड. अंडरस्टूड द डिफरेंस? ये देख, ये सेक्शन लेकर माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो इट विल अपीयर लाइक दिस. ओके, डाइकॉट स्टेम में अगर देखेंगे ना, यू विल फाइंड अ कैम्बियम टिश्यू. ये नीचे देखना जाइलम, अभी समझ में आ रहा है जाइलम कैसे पहचानना है, फ्लोएम कैसे पहचानना है, राइट? तो ये जाइलम और ऊपर वाला फ्लोएम. एंड मोनोकॉट स्टेम में अगर देखेंगे तो जाइलम फ्लोएम यू विल बी एबल टू सी, बट नो कैम्बियम. गॉट इट? एंड कैम्बियम टिश्यू के वजह से यू कैन फाइंड दिस प्लांट्स विल हैव ब्रांचिंग ऑल्सो. ओके, जैसे इमेजिन अ कोकोनट ट्री, ब्रांचेस नहीं आते ना उसमें, जस्ट वन लॉन्ग ट्रंक, उसके ऊपर क्राउन ऑफ लीव्स. बिकॉज मोनोकॉट्स में देर इज नो कैम्बियम, कोकोनट इज अ मोनोकॉट. बट ये अपना मैंगो ट्री इमेजिन करो, डाइकॉट. तो दैट इज एट्रीब्यूटेड टू द कैम्बियम टिश्यू. ओके, सेम वे ओपन एंड क्लोज वैस्कुलर बंडल के बाद द डिफरेंट टाइप्स यू कैन सी वैस्कुलर बंडल्स के. ओपन वैस्क्यूलर बंडल का कोई फर्दर टाइप नहीं है, क्लोज्ड का भी ऐसा फर्दर टाइप नहीं है. बट अनदर वे ऑफ क्लासिफाइंग वैस्क्यूलर बंडल इज रेडियल एंड कॉन्जॉइंट. ओके, द वर्ड रेडियल वैस्क्यूलर बंडल, रेडियल हैज कम फ्रॉम द वर्ड रेडियस. ज्योमेट्री में हम सर्कल के बारे में पढ़ चुके हैं, तो यू नो व्हाट इज अ रेडियस, करेक्ट? तो अगर ये स्टेम है तो आउटलाइन उसका सर्क्यूलर दिख रहा है, तो देर इज अ सेंटर एंड देर आर मेनी रेडियाई. तो व्हेन यू से रेडियल वैस्कुलर बंडल, इट मींस दैट जाइलम एंड फ्लोएम आर नॉट ऑन द सेम रेडियस. ओके, अगर मैं इसको ध्यान से देखता हूं तो इट्स लाइक सेंटर से ये एक रेडियस हो गया, ये दूसरा रेडियस हो गया. तो एनी रैंडम रेडियस इफ आई मेक, मुझे उसमें या तो जाइलम मिलेगा या तो फ्लोएम मिलेगा, दोनों नहीं मिलेगा. तो इट इज कॉल्ड रेडियल वैस्कुलर बंडल. जाइलम एंड फ्लोएम आर प्रेजेंट ऑन टू डिफरेंट रेडियाई. ओके, दूसरा टाइप है कोलैटरल बायकोलैटरल. सी, रेडियल मीनिंग समझ में आ गया. तो इफ इट इज नॉट रेडियल, इट इज कॉन्जॉइंट. कॉन्जॉइंट का मतलब क्या है? एक ही रेडियस में जाइलम फ्लोएम दोनों मिलेगा. तो यहां पे इफ आई एम लुकिंग एट दिस वन सेट, दिस वन, तो यहां पे ओनली जाइलम इज प्रेजेंट. बट लुक एट दिस वन, नीचे जाइलम भी है, ऊपर फ्लोएम भी है. तो अगर इस तरह का वैस्कुलर बंडल यहां पे होता तो अगर मैं एक रेडियस बना रहा हूं तो उसी में मुझे जाइलम फ्लोएम दोनों मिल रहे हैं, देन इट इज कॉन्जॉइंट.
तो कंजॉइंट में फर्स्ट टाइप इज कोलैटरल वैस्कुलर बंडल, मींस व्हाट, देयर इज वन जाइलम टिश्यू विथ वन कैम्बियम एंड अ फ्लोएम टिश्यू, दैट इज कोलैटरल. सेकेंड टाइप है बाय कोलैटरल, बाय मतलब टू. तो इसका कैसा अरेंजमेंट है कि देयर इज वन जाइलम टिश्यू इन बिटवीन एंड हैविंग टू फ्लोएम टिश्यू ऑन बोथ द साइड्स, इसलिए बाय. तो कोलैटरल मतलब वन जाइलम वन फ्लोएम, बाय कोलैटरल मींस वन जाइलम विद टू फ्लोएम टिश्यू ऑन बोथ द साइड्स. ओके, एंड द थर्ड वन इज इजी टू अंडरस्टैंड, कॉन्सेंट्रिक. अगेन ये वर्ड ज्योमेट्री में भी आ चुके हैं, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स, राइट. तो कॉन्सेंट्रिक का मतलब क्या है कि सेंटर इज द सेम बट ऑन डिफरेंट रेडियाई यू गेट डिफरेंट सर्कल्स. तो कॉन्सेंट्रिक वैस्कुलर बंडल मतलब यू विल गेट वन रेडियस पे कंप्लीटली फ्लोएम टिश्यू एंड बाहर जाइलम टिश्यू, या फिर अंदर जाइलम बाहर फ्लोएम, बट इन द फॉर्म ऑफ कॉन्सेंट्रिक रिंग्स. तो अगर फ्लोएम अंदर जाइलम बाहर होगा देन इट इज कॉल्ड एम्फीवेसल वैस्कुलर बंडल, एंड अगर फ्लोएम अंदर सॉरी जाइलम अंदर एंड फ्लोएम बाहर वी कॉल इट एम्फीक्रिब्रल. टू टाइप्स ऑफ कॉन्सेंट्रिक वैस्कुलर बंडल्स, समझा सारे टाइप्स. ओपन एंड क्लोज्ड वैस्कुलर बंडल समझा अच्छे से. ओके, रेडियल कंजॉइंट समझा. ओके, कोलैटरल बाइकोलैटरल, एम्फीवेसल एम्फीक्रिब्रल, ठीक है. इट इज जस्ट द अरेंजमेंट ऑफ द जाइलम एंड ऑफ फ्लोएम. सो डिफरेंट स्पीशीज हैव देयर ओन अरेंजमेंट्स, ठीक है. सो दैट फिनिशेस विद टिश्यू सिस्टम्स इन प्लांट्स आल्सो. थ्री टिश्यू सिस्टम्स वी हैव सीन, एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम, द ग्राउंड टिश्यू सिस्टम एंड वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम. तो प्लांट टिश्यूज अपना पूरा हो गया है. ओके, ऑल द टाइप्स ऑफ प्लांट टिश्यूज वी हैव सीन क्लियरली. ओके, राइट फ्रॉम मेरिस्टमैटिक टू सिंपल टू कॉम्प्लेक्स. ओके, एंड वी हैव सीन द थ्री टाइप्स ऑफ टिश्यू सिस्टम. अब ये सब अच्छे से पूरा याद रखना है. तो नेक्स्ट टाइम वी विल टेक अ लुक कि डाइकोटिलीडॉन एंड मोनोकोटिलीडॉन के रूट, स्टेम एंड लीफ तीनों के अंदर स्ट्रक्चर्स कैसे दिखते हैं. तो वी विल बी स्टडिंग दी एनाटॉमी. तो ये जो सारे इंग्रेडिएंट्स हमने तैयार रखे हैं ना, इसका मिश्रण बना के नेक्स्ट टाइम अपने को उसका भेलपूरी देखें. गेटिंग इट, कि कैसे अरेंज, किस में मीठा ज्यादा है, तीखा कम. ओके, दैट विल बी द एंड ऑफ नेक्स्ट वन टर्म में वी कैन फिनिश ऑफ दिस लेसन, हो जाएगा, ठीक है. कैसा लगा, समझा अच्छे से? ओके, ऑफ कोर्स देयर आर मेनी टर्मिनोलॉजीज टू रिमेंबर बट दैट यू कैन नॉट अवॉइड एट ऑल, याद रह जाएगा, पढ़ते पढ़ते याद रहे, ठीक है.